لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في خطبه الشعبانية شہر ہوا عند اللہ افضل الشہور و ایام افضل الایام و لیالیہ افضل اللیالی و ساعت و افضل الساعات. ظاہر ہے کہ جو ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ شعبانیہ یہ ماہ شعبان کے آخری ایام میں جو آپ نے مومنین کو بتایا تھا اور یہ کہا تھا کہ دیکھو رمضان آنے والا ہے جس میں تم پروردگار عالم کے مہمان رہتے ہو، اس کے لیے تیاریاں شروع کر دو. خطبہ شعبانیہ اس سلسلے کا ایک عظیم الشان منبع اور ماخذ ہے کہ جو تیاریوں کے سلسلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. اور ان چیزوں کو بحسن بہتر بیان کیا ہے آپ نے. ظاہر سی بات ہے کہ امام نے فرمایا کہ انسان، نبی نے فرمایا کہ انسان اس پہ غور و فکر کے ذریعے مذکورہ امور کی معرفت و شناخت پیدا کر سکتا ہے. جب خطبہ شعبانیہ اگر غور و فکر کیا جائے گا تو اس کے لیے ہمارے لیے ایک راستہ ہموار ہو جائے گا ماہ رمضان کے لیے کہ ماہ رمضان کی کن کن تیاریوں کی مجھے ضرورت ہے. اس خطبے کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ شعبان کے آخری ایام میں بیان کیا تھا. رسول اکرم اور حضرت علی علیہ السلام سے یہ جو خطبہ ہے تو اس کو تقریباً سبھی ائمہ نے بیان کیا ہے اپنے اپنے طریقے سے. خطبہ شعبانیہ میں بیان شدہ مطالب کو چار اہم محور میں بیان کیا گیا ہے. پہلا محور کیا ہے؟ فضائل ماہ رمضان. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فضائل ماہ رمضان ہمیں اس میں بتائے ہیں کہ رمضان کی عظمت کیا ہے، رمضان کی فضیلت کیا ہے. رمضان وہ رحمتوں کا مہینہ ہے، رمضان برکتوں کا مہینہ ہے، رمضان مغفرت کا مہینہ ہے. یہ سب جو ہے رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. دوسرا یعنی محور کیا ہے؟ اعمال ماہ رمضان. رمضان میں ہم کو کون کون سے اعمال بجا لانا ہے، کس طریقے سے خوشنودی پروردگاری ہم کو حاصل کرنا ہے، یہ بتایا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. تیسرا محور کیا ہے؟ تقویٰ و پرہیزگاری. ہم کو رمضان تقوی کی طرف دعوت دیتا ہے کہ دیکھو رمضان وہ مہینہ ہے کہ جو ہے کہ جو جس میں تم داخل ہونے کے بعد پروردگار عالم کے بتائے ہوئے راستے کو اختیار کرو تو متقیوں میں تمہارا شمار ہوگا. چوتھا محور کیا ہے؟ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کا تعارف جو ہے وہ امام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرایا تھا. پہلا محور فضائل ماہ رمضان المبارک. آئیے اس کے اوپر بس جلدی جلدی جو ہے وہ یعنی بیان کر دوں اس لیے کہ وقت کم ہوتا ہے. اس خطبے کے شروع میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنین کو ماہ رمضان کی آمد اور خوشخبری دیتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے. کیا فرمایا؟
माह रमज़ान की खुशखबरी देते हुए अय्युहन्नास इन्नहू कद अकबला इलैकुम शहरुल्लाह बिलबरकते वर्रहमते वल्मगफरते, ऐ लोगो माह खुदा तुम्हारे तरफ बरकत रहमत और मगफरत के साथ आ गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने को शहरुल्लाह खुदा का महीना कहा है। अगरचे सारे महीने खुदा ही के महीने हैं, लेकिन चूँकि माह रमज़ान को एक ख़ास शरफ और फजीलत हासिल है और इस महीने में खुदा से नज़दीक होने और उबूदियत व अखलाक के जेवर से आरास्ता होने के तमाम तर मौाक़े फराहम हैं, इसीलिए रवायत में है कि इस महीने को शहरुल्लाह कहा गया है। जाहिर है कि इस महीने में जो हमारे लिए जो आसानियां खुदावंद आलम ने यानी हमारे लिए रखी हैं कि शयातीन को क़ैद कर देता है खुदावंद आलम, यानी शैतानी बलबला हमारे ऊपर नहीं आ सकता है। हमारे लिए एक एक आयात कुरानी का की तिलावत का सवाब जो है, एक एक जो है यानी सूरे का सवाब जो है वो इनायत फरमाता है, और एक एक सूरे का तिलावत का सवाब, एक एक कुरान का सवाब जो है हमें इनायत फरमाता है, जो आम दिनों में वो हमें चीज़ नहीं मिलती है। इसलिए कि जो है कि इस माह रमज़ानुल मुबारक में इंसान जो है वो खुदावंद आलम का मेहमान होता है। अब जाहिर है कि जो है कि जब दुनियावी महफिलों में आप जाते हैं तो अपने को किस तरीके से आरास्ता करते हैं, किस तरीके से कपड़े पहनते हैं, किस तरीके से मुज़य्यन करते हैं, तो जब दुनिया में जो है आप इस तरीके से जो है तैयार होकर जाते हैं, तो ये तो खुदावंद आलम का महीना है, इसकी तैयारी के लिए हम क्या कर रहे हैं, इसको हमको जो है गौर व फिक्र करना चाहिए कि हम रमज़ान में दाखिल होने वाले हैं तो हम इसके लिए तैयारी कैसे करें, अपनी हमें कैसे इबादतें करना है, हमें कैसे रोज़े रखना है। ये बिल्कुल हम बहाना ना बनाएं कि साहब जो है अगर खुदावंद आलम अगर खुदा ना खास्ता शुगर नहीं भी है तो हम लोगों के सामने जाहिर कर रहे हैं कि अरे भाई हमें प्यास बार बार लगती है लिहाजा हम रोज़े नहीं रहते। तो देखिए कोई बहाना नहीं चलने वाला है। इंसान को तो आप बहका सकते हैं, लेकिन परवरदिगार हमारी शहे रख से भी करीब है, हम उसकी बारगाह में कोई बहाना नहीं कर सकते। लिहाजा हमको चाहिए कि जो है कि हम उसी तरीके से आमादा रहें और अल्लाह की इबादत करें कि जिस तरीके से यानी उसका हक है इबादत करने का। आप भला बताइए कि हमारी नमाजों की क्या औकात है, हमारी यानी जो है तिलावतों की क्या बिसात है। मौला मुत्तकियान हज़रत अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा था कि जो है कि मौला हम इबादत कैसे करें, तो इमाम ने फरमाया कि देखो जिस तरीके से उसकी इबादत का हक है वो अजीम परवरदिगार आलम है कि जिसकी एक एक सांस का भी बदला शुक्रिया हम अदा नहीं कर सकते। तो लिहाजा हम जो है उसकी बारगाह में जब हम खड़े हों, जब हम इबादत करें, तो हमें गुरूर और घमंड ना होना चाहिए, बल्कि हमको मौलाए मुत्तकियान की नमाज की तरफ गौर करना चाहिए कि जब जैसा कि रवायत में है, बहुत मशहूर रवायत है कि जो है कि जब जंगे सफीन में आपके पैर में तीर लग गया था तो वो तीर नहीं निकाला जा रहा था, बड़ी तकलीफ हो रही थी, लेकिन जब आप मेहराब इबादत में गए तो वो तीर आसानी से निकाल भी लिया गया, जिसके बाद मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वल्लाही मुझे महसूस तक नहीं हुआ कि ये तीर कब हमारे पैर से निकाला गया है। तो हमको बहरहाल
हम वैसे तो नहीं बन सकते और हमारी इबादतें उस लायक भी नहीं हैं कि जो है कि जाहिर सी बात है कि जो है कि जिस तरीक़े से हम कर सकें, लेकिन हम और हम ये कहते भी हैं कि साहब जो है मासूम मासूम हम बिल्कुल नहीं बन सकते, लेकिन हम मासूमीन के जो ग़ुलाम थे वैसे तो बन सकते हैं, जो असहाब थे वैसे तो बनने की कोशिश कर सकते हैं, ताबईन तो ताबईन यानी जो है अगर वैसे भी ना बने तो उनके जो मानने वाले हैं वैसे तो बन सकते हैं। भाई जनाब सलमान असहाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से थे, वो मासूम नहीं थे। और आप देख लीजिए औलाद मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने में जनाब अब्बास, हम उनका आलम देख के जो है वह हम बिल्कुल अपने को महो कर देते हैं, या अब्बास कहते हैं, आप उनसे दर्स हासिल कर लीजिए। मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बेटे हैं लेकिन मासूम नहीं हैं, लेकिन ये कोई तारीख नहीं बताती है कि जो है कि कहीं पर उन्होंने माजल्ला माजल्ला कोई ऐसा जो कोई काम किया हो जो मर्जी माबूद के खिलाफ हो। औरतें हैं ख़वातीन हैं, जनाब ज़ैनब की नज़ीर आपके सामने मौजूद है, उसके बाद में आ जाइए जनाब फिज़ा की नज़ीर आपके सामने मौजूद है। चलिए ठीक है कि जो है कि वो मौलाए मुत्तकियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फर्जंद और बेटियां थीं, लेकिन जनाब फिज़ा घर की कनीज़ हैं, उनसे हम दर्द हासिल कर सकते हैं, और जो ख़वातीन करबला के मैदान में थी। बहरहाल इमाम ने फरमाया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आगाह हो जाओ, आगे क्या फरमाया, शहर हुआ इंदल्लाह अफ़ज़ल शुहूर, यानी जो रमज़ान जो महीना आ रहा है वो अल्लाह के नज़दीक 11 महीनों से अफ़ज़ल महीना है। वह अय्याम अफ़ज़ल अय्याम, और इसके दिन हर दिनों से बेहतर और आला हैं, और उसकी रातें हर रातों से बेहतर व आला हैं। ये वो महीना है जो खुदा के नज़दीक सबसे बढ़तर और बफजीलत महीना है, इसके दिन सबसे अफजल हैं, इसकी रातें सबसे अफजल रातें हैं, और इसके औकात व साथ सबसे अफजल औकात व साथ हैं। इसके बाद आपने एक बहुत अहम बात बयान फरमाई है कि इस महीने में मोमिनीन को खुदा की मेहमानी की दावत दी गई है और इन्हीं करामत इलाही का अहल करार दिया गया है। अब आइए बहुत ही अहम बात जो है, बहुत ही नुक्ता, अहम नुक्ता आपके सामने आ गया है इस खुतबे शाबानिया में कि आपको इलाही इस महीने में खुदावंद आलम की इबादत के लिए अहल करार दिया गया है। क्या कहते हैं कि बहुत सी शादियां ऐसी होती हैं कि जो है कि जिसमें कभी कभी ऐसा होता है कि सबको पूछा जाता है लेकिन कुछ शख्स रह जाते हैं, और ये भी कहते हैं कि साहब जो है कि वो देखिए साहब फलां साहब ने खास ताज्जुब की बात है कार्ड नहीं दिया, मुझे मधु नहीं किया। ये दुनियावी दावतों की बात हो रही है, और जो हमारा माबूद है, हमारे पालने वाला है, हमारा खालिक है, कि जब हम उसकी दावत में शामिल होने जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है खुदावंद आलम ने हमें उसका अहल करार दिया है, वरना अगर वो माजल्ला माजल्ला उसके नज़दीक जो है इंसानों में जो है कोई तफरीक हो तो फिर वो मुनसिब कैसा। यानी इसका मतलब ये है कि हम
परवरदिगार आलम के नज़दीक बहुत ही महबूब तरीन बंदे हैं, कितना हमसे मोहब्बत करता है वो। बहरहाल हम जब अहल करार दिया, जब हमको अहल मुंतखब किया है उसने, तो हम उसी उसके इंतखाब पर भी हर वक्त हम गौर व फिक्र करें। इसके बाद आपने एक बहुत ही अहम बात बयान फरमाई है कि यानी जिसके लिए मैंने अर्ज़ किया आपको कि हमको अहल करार दिया खुदाबंद आलम। सब बहुत बड़ी फ़ख्र की बात है कि मुझे खुदाबंद आलम ने मुझे अहल करार दिया है, मेरे हाथों में ताकत दी, मेरे पैरों में ताकत दी, अल्लाह ने रिस्क दिया, अल्लाह ने रिस्क को जो है हमारे लिए मुहैया किया, अल्लाह ने ज़राए बनाए, अल्लाह ने आँखों में रोशनी दी, अल्लाह ने बोलने की ताकत दी, अल्लाह ने ज़बान में लुकमल दी, अल्लाह ने जो है सब कुछ अल्लाह की नियामत है। और अगर हम उसी माबूद की इबादत से गाफिल रह गए तो वो तो अपना फ़र्ज पूरा कर रहा है लेकिन हम उसका शुक्र अदा नहीं कर रहे हैं। बहरहाल आगे खुद शाबानिया में बयान कर फरमाया है, दुआए तुम फी है एला ज़ियाफ़तुल्लाह व जाल तुम फी है मिन अहल करामतुल्लाह। ये माह रमज़ानुल मुबारक की सबसे बरतर और बाला तर फजीलत है इसलिए कि एक करीम साहिब खाना अपने मेहमानों की बतौर अहसन मेहमान नवाजी करता है और इसकी हाजतों को रवा करता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बेनज़ीर मेहमान नवाजी के बाद जलवों को इस तरह फरमाया है। ज़ाहिर है कि जो है कि हम कि जिस तरीक़े से जो है वो हम उसके लिए उसके महीने में दाखिल हो रहे हैं तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिस तरीक़े से अब मेहमान भी है तो हर मुमकिन कोशिश ये करता है कि जो है कि हम बेहतर तरीक़े से अपने मेज़बान की का ख़्याल रखें, हर चीज़ का ख़्याल रखें। उसी तरीक़े से हमको भी जिस तरीक़े से हमारा मेहमान हमारा इस्तकबाल कर रहा है अपने महीने में अपने दस्तरखान पर, इसी तरीक़े से हमको भी ख़्याल रखना है कि जो है कि हमको कोई काम ऐसा नहीं करना है जो हमारा मेहमान हमसे नाखुश हो जाए। फिर फरमाया कि माह रमज़ान मुबारक में इंसान की इताअत व इबादत के अलावा इसके रोज़े रोज़मर्रा के गैर अख्तियारी उमूर को भी इबादत का दर्जा दिया गया है, जो अख्तियार में नहीं है उसको भी जो है इबादत का मर्तबा खुदाबंद आलम ने इस महीने में दिया है। अब जाहिर सी बात है कि अख्तियार किस पर नहीं है, जब आप सो जाते हैं तो सोने के टाइम जो है जो वक्त जो है सांसें होती हैं, जो सांसें निकल रही हैं तो खुदाबंद आलम उन सांसों के बदले वो सवाब अता पर मार रहा है कि जो तस्बीह का सवाब मिलता है, वह नींद को इबादत का सवाब दिया जाता है। जैसे बहुत से लोग कह देते हैं कि साहब जो है ऐसा रोज़ा ही क्या जो है जो सो के गुजारा जाए, बहुत सी आम ये बात हो चुकी है। ऐसा ही रोज़ा जो है खुदावंद आलम चाहता है, लेकिन ये नहीं कि ज़रूरी काम छोड़ के सब जो है आप जो है वो खाली सोते रहिए, ये भी बयान नहीं किया है। बल्कि आप जो अगर जो है रोज़े की हालत में हम अपने बच्चों की परवरिश के लिए निकले हैं और काम काज कर रहे हैं तो खुदा बंदे आलम उसमें बरकत अता फरमाता है, वो अजीम इबादत है। और अगर जो है खुदा बंदे आलम ने हमें यानी जो है हर तरीके से इतना ज़्यादा दे दिया है कि हम मुतमईन हैं, हम घर में सो रहे हैं, हमको सोने का मौका दिया है, तो जाहिर है कि जो है कि हम हमारा सोना भी इस माह रमज़ान में रोज़े की हालत में इबादत है। वो क्यों इबादत है कि जब हम सोते रहेंगे
तो हम न किसी की गीबत सुनेंगे, न हम किसी को गलत बात बोलेंगे, न हम कोई गलत चीज़ देखेंगे, न हम गलत जगह पर जाएंगे, न हम कोई अपने हाथ का इस्तेमाल ऐसी जगह करेंगे कि जो नाजायज़ हो। इसीलिए ये सब चीज़ें इबादत करार दी गई हैं। लिहाजा हमारी सांस भी जो है वो तस्बीह का सवाब देती है, जैसा कि खुदावंद आलम यानी मासूम नबी ने फरमाया कि अनफासकुम फी है तस्बीहुन व नौमकुन फी है इबादतुन। नेक आमाल इसी वक्त इंसान के मानवी तरक्की का बायस बन सकते हैं कि जब वो बारगाह खुदावंदी में कबूल कर लिया जाए, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आमाल मुख्तलिफ आफात की बिना पर शर्फ़ कबूलियत से महरूम रह जाते हैं, मगर ये कि फजल करम परवरदगार इनकी कबूलियत का बाइस बन जाता है। माह रमज़ान में ये फजल व करम मोमिनीन के शामिल हाल होता है और इनके आमाल मकबूल बारगाह इलाही करार पाते हैं। ज़ाहिर है कि जो है कि जैसा कि मिलता है कि जो है कि बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जो है कि हम दुआएं मांगते हैं और हमारी कबूल नहीं होती हैं, उसमें भी परवरदिगार आलम की गलतियां माज़ल्ला जो है कोई कमी नहीं होती है, बल्कि हमारे आमाल और हमारी ज़बान की नापाकी जो है वो हमारी दुआ को उस पाक जगह पर जाने से मना कर देती है कि जो हमें कबूल खुदावंद आलम कबूल कर सके। तो ऐसी चीज़ों के लिए रमज़ान बेहतरीन मौका है कि हम अपनी ज़बान को, अपने समात को, अपनी गुफ्तगू को, अपने जिस्म को अगर हम सो के गुजारेंगे, जब हम न किसी की सुनेंगे न किसी को गलत बात बोलेंगे, तो जाहिर है कि जो है कि हमारा जो है वो जो दिन गुजरेगा वो गुनाहों से बिल्कुल खाली रहेगा। तो जब हम शाम को रोज़ा खोलेंगे और बारगाह खुदाबंदी में गिड़गिड़ा के दुआ करेंगे परवरदिगारा हमारी इबादतों को कबूल फरमा ले, हमारे हाजात को पूरा कर दे, तो उस हालत में खुदाबंद जब हमारी ज़बान पाक होगी तो हमारी दुआ भी कबूल उसी वक्त होगी, उसी वक्त खुदाबंद आलम सुनेगा कि जब हमारी ज़बान पाक और साफ होगी। वह अमल अकुम फी है मकबूल, और उसी टाइम जो है तुम्हारा अमल कबूल होगा। नंबर तीन, माह रमज़ान में खुदाबंद आलम अपने मेहमानों की हाजतों को भर लाता है और इनकी दुआओं को मुस्तजाब करता है। माह रमज़ान दुआएं मुस्तजाब होने का महीना है, लिहाजा इस माह रमज़ान को हम जो है उसी एतबार से गुजारें कि जिस तरीक़े से हमसे खुदावंद आलम चाहता है और हमारे नबी हमसे खुतबे शाबानिया में बयान फरमा रहे हैं। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।